सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू शॉर्ट वीडियो। और इधर पे हम लोग आ चुके हैं न्यू 16 प्रो अनबॉक्स। लेकिन ये तो 15 प्रो का डब्बा है। तू ना बोलेगा तो चलेगा नहीं क्या? नहीं 16 प्रो है, देख 256 GB। ये देखो गाइस, 256 GB लिखा। ये हुआ अनबॉक्स। ओह माय गॉड, ये जियो की सिम कहाँ जाके बन गई? वाह, जियो का सिम भी देने लगे। देखो गाइस, अबे ये तो मेरा फोन है, XR है।